Hello guys and welcome back to another video from my YouTube channel that is Vipin Sharma Biology Tutorials. And today we are going to talk about the activity of core cambium. In the very last lecture we have talked about the activity of lateral meristem and vascular cambium in secondary growth of dicot stem. So जो dicot plants थे उनकी stem में हमने देखा था कि कैसे secondary growth हो रही थी with the help of lateral meristems and vascular cambium. Okay, vascular cambium था it is dividing to form secondary phloem and secondary xylem. Okay, and the division capacity in the secondary xylem region was quite pronounced. Actually, it is forming large number of secondary xylem cells as compared to secondary phloem cells. We have already talked about that. Now, it is the turn for cork cambium. Now, when the vascular cambium activity is pronounced, jab vascular cambium jo hai wo secondary xylem or secondary phloem banayega, to obviously we have already talked about it that जो सेकेंडरी जाइलम सेल्स हैं वो सेकेंडरी फ्लोएम सेल्स को और जो आउटर साइड के सेल्स हैं फॉर एग्जांपल कॉर्टेक्स एंड एपिडर्मिस उन सेल्स को साइड की तरफ यानी कि पेरिफेरी की तरफ ढकेलेंगे एंड दैट पर्टिकुलर प्रेशर विल ब्रेक दोस सेल्स उन सेल्स में से काफी सेल्स रप्चर हो जाते हैं और इसी प्रोसेस में जब हमने बात की थी फॉर एग्जाम्पल दिस इज वास्कुलर कैम्बियम इस साइड में था सेकेंडरी जाइलम एंड दिस इज प्राइमरी जाइलम दिस इज सेकेंडरी फ्लोएम दिस इज प्राइमरी फ्लोएम So due to the pressure created by secondary xylem, this primary phloem cells usually got ruptured. Okay? And secondary phloem cells are remained. Some of the secondary cells also got ruptured. But this primary xylem got intact. इसको कुछ नहीं होता, primary xylem को कुछ नहीं होता, लेकिन phloem regions को बहुत सारे cells ruptures हो जाते हैं. Why? क्योंकि rupturing क्यों होती है? क्योंकि सेकेंडरी जाइलम के जो सेल्स हैं वो बहुत ज्यादा बन गए हैं क्योंकि कैम्बियल एक्टिविटी इज मोर इन द लोअर रीजन देन इन अपवर्ड रीजन सो जैसे जैसे सेल्स बढ़ रहे हैं तो जो जाइलम सेल्स हैं वो इनको धक्का मार रहे हैं ऊपर की तरफ फ्लोएम सेल्स को सो द फ्लोएम सेल्स गेट डिस्टॉर्टेड और रप्चर्ड सो इसी तरीके से जो पूरी ग्रोथ होगी उस पूरी ग्रोथ के दौरान जो बिल्कुल पेरिफेरल सेल्स होंगे सच एज कॉर्टेक्स एंड एपिडर्मिस दे गॉट रप्चर्ड और उससे बचाने के लिए एक नई लेयर वहां पर आ जाती है ओके क्योंकि सेल्स रप्चर हुए हैं सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट टू रिप्लेस देम एंड टू रिप्लेस देम करेक्टली देयर इज अनदर मेरिस्टेमेटिक टिश्यू दैट इज नोन एज कॉर्क कैम्बियम ओके कॉर्क वी कैन सिंपली डिफाइन इट एज बार्क बार्क भी कॉर्क कैम्बियम से ही बनती है कैसे बनती है वो हम अभी डिटेल में बात करेंगे सो द कॉर्क कैम्बियम इज ऑल्सो नोन एज फेलोजन सो दिस इज द मेन टिश्यू विच इज द मेन जनरेटिंग टिश्यू क्योंकि बाकी टिश्यूज को जनरेट करेगा ओके सो दिस इज नोन एज फेलोजन बिकॉज देर आर मेनी टर्म्स एंड काफी कंफ्यूजन होती है फेलोजन फेलोडर्म पेरिडर्म फेलम सो देर आर डिफरेंट काइंड ऑफ टर्म्स सो मैं थोड़ा सा हिंट दे रहा हूँ कि कैसे आप याद कर सकते हैं सो दिस इज फेलोजन बिकॉज इट इज जनरेटिंग अदर सेल्स दिस इज द मेरिस्टेमेटिक टिश्यू सो इट विल जनरेट डिफरेंट काइंड ऑफ सेल्स सच एज फेलम एंड दिस वन फेलोडर्म ओके So this is phellogen or cork cambium. So cork cambium is simply dividing cells into different kind of cells as vascular cambium is also doing. Vascular cambium दो तरीके से divide कर रहा था ऊपर वाले cells बना रहे थे secondary phloem और center की तरफ जो cells थे वो बना रहे थे secondary xylem. Similarly these kind of cells since we have to replace the cells of cortex and epidermis right? So these usually appear in the cortex region. So these got appeared in the cortex region. And these are few-layered thick. Why few-layered thick? Because cortex is also few-layered thick, right? So if we have to replace some cells, so we have to make this particular cork cambium to be placed in different kind of layers. क्योंकि cortex भी काफी layer thick होती है और वो भी कहाँ present होती है epidermis और vascular bundles के बीच में. So वहाँ पर cortex region में ही arise होगा cork cambium और phellogen, जो कि few layers thick होगा similarly as cortex. This particular thing is cork cambium. Cork cambium ke cells are nearly rectangular. These are very thin walled since these are parenchymatous in nature. These are meristematic cells. So these are going to be very thin walled. These are going to be rectangular in shape. Okay? So ye divide karte hain dono sides mein. Bilkul same case hai as that of vascular cambium. Vascular cambium is also dividing in both the sides to form secondary xylem and secondary phloem. Similarly, this particular thing will also divide in both the sides. Okay? So in upper side it will form cork or phellem. Okay, now here comes another word that is phellem. So upper ki side ye cork banayega aur phellem banayega. Okay, which is the thick layer. You know very well about cork, right? It is the outermost layer of a particular plant. So this is cork or phellem.
नाउ नीचे की साइड क्या बनाएगा, फॉर एग्जाम्पल इफ यू विल टॉक अबाउट वस्कुलर कैम्बियम, तो वो ऊपर की साइड बना रहा था सेकेंडरी फ्लोएम, नीचे की साइड यानी सेंटर की साइड बना रहा था सेकेंडरी जाइलम। इन दिस पर्टिकुलर थिंग इट इज फॉर्मिंग इन द अपर डायरेक्शन कॉर्क और फेलम, इन डाउनवर्ड डायरेक्शन इट इज फॉर्मिंग सेकेंडरी कॉर्टेक्स और फेलोडर्म। नाउ इट इज नॉट फेलोजेन, इट इज फेलोडर्म। डर्म सिंपली मीन्स डर्मिस, दैट इज लेयर। ओके, सो फेलोजेन यानी कि कॉर्क कैम्बियम डिवाइड हुआ टू फॉर्म डिफरेंट काइंड ऑफ सेल्स दैट आर टू इन नंबर। ऊपर की साइड ये बनाएगा कॉर्क यानी कि फेलम, नीचे की साइड ये बनाएगा सेकेंडरी कॉर्टेक्स यानी कि फेलोडर्म। ओके, नाउ द प्रॉपर्टीज ऑफ डिफरेंट काइंड ऑफ सेल। ऊपर वाली लेयर है ऑब्वियसली कॉर्क इज क्वाइट थिक, सो दिस इज अनपरवियस टू वाटर, इट सिंपली मीन्स दैट इट विल नॉट अलाउ वाटर मॉलिक्यूल्स टू एंटर डायरेक्टली। ओके, कॉर्क है काफी ज्यादा थिक होती है, सो ऑब्वियसली इट इज कवर्ड विद सुबेरिन। वी हैव टॉक्ड अबाउट सुबेरिन इन एंडोडर्मिस, जहां पर कैस्पेरियन स्ट्रिप थी दैट इज ऑल्सो कंटेनिंग सुबेरिन, जो कि वाटर के लिए इम्परमिएबल होती है। तो सिमिलरली कॉर्क और फेलम सेल्स आर ऑल्सो इम्परमिएबल टू वाटर बिकॉज दीज आर डिपोजिटेड बाय सुबेरिन। ओके, नाउ नीचे वाले सेल जो कि सेकेंडरी कॉर्टेक्स है, ऑब्वियसली दीज आर गोइंग टू बी पैरेन्काइमेटस। ओके, एंड वॉट इज द प्रॉपर्टी ऑफ पैरेन्काइमेटस सेल्स, दीज आर आइसोडायमेट्रिक इन नेचर, दे मे बी ऑफ एनी शेप, दे विल बी हैविंग वेरी थिन सेल वॉल एंड डिफरेंट काइंड ऑफ फीचर्स सच एज स्टोरेज एंड फोटोसिंथेसिस, क्लोरोप्लास्ट इज प्रेजेंट। तो इस तरीके की कुछ जो प्रोसेसेस हैं और इस तरीके का जो कुछ स्ट्रक्चर है जो कि यूजुअली पैरेन्काइमा का होता है, उस तरीके के सेल्स प्रेजेंट होंगे सेकेंडरी कॉर्टेक्स और फेलोडर्म में। ओके, और फेलोडर्म और कॉर्क यानी कि फेलम बने किससे हैं, फेलोजन से यानी कि कॉर्क कैम्बियम। सो सिंपली एक बार देखने की कोशिश करते हैं, कॉर्क कैम्बियम जो कि आगे डिवाइड करेगा, सो कॉर्क कैम्बियम इज नोन एज फेलोजन बिकॉज इट इज जनरेटिंग डिफरेंट काइंड ऑफ सेल्स। कॉर्क इज सिंपली नोन एज फेलम विच इज द अपवर्ड लेयर, डाउनवर्ड लेयर इज सेकेंडरी कॉर्टेक्स और इट इज ऑल्सो नोन एज फेलोडर्म विच इज पैरेन्काइमेटस इन नेचर एंड इज परमिएबल टू वाटर। बट कॉर्क में सुबेरिन डिपोजिशन है तो ऑब्वियसली इट इज इनपरवियस टू वाटर। नाउ दिस होल थिंग, फॉर एग्जाम्पल इफ यू आर टॉकिंग अबाउट वस्कुलर बंडल, ऐसे वस्कुलर बंडल था, ऊपर की साइड इसने बनाया सेकेंडरी फ्लोएम, नीचे की साइड इसने बनाया सेकेंडरी जाइलम। सो इन तीनों को मिलकर हम कुछ बोलेंगे, कुछ टर्म दिया है इन केस ऑफ कॉर्क कैम्बियम। सो इफ दिस इज कॉर्क कैम्बियम, ओके दिस इज कॉर्क और फेलम, दिस इज फेलोडर्म और सेकेंडरी कॉर्टेक्स, इन तीनों को कंबाइन करके हम बोलेंगे पेरीडर्म। पेरी सिंपली मींस पेरी पेरी, तो दिस इज द आउटवर्ड पोर्शन ऑफ अ पर्टिकुलर प्लांट्स बॉडी। सबसे ज्यादा बाहर वाले पोर्शन की हम बात कर रहे हैं क्योंकि कॉर्क वहां पे आ गया, सेकेंडरी कॉर्टेक्स वहां पर आ गई, कॉर्क कैम्बियम वहां पर आ गई, विच इज प्रेजेंट ऑन द पेरिफेरल रीजंस। तो इन सबको कंबाइन करके हम बोलेंगे पेरीडर्म। ओके, पेरीडर्म, पेरी मींस आउटर, दैट इज अ पेरीफेरी, डर्म सिंपली मींस लेयर। सो दिस पर्टिकुलर थिक लेयर किस किस से बनाई है, फेलोजन, फेलम प्लस फेलोडर्म। सो दिस क्वेश्चन अराइज मेनी टाइम्स, घुमाकर पूछ लिया जाएगा कि व्हाट इज द कंस्टिट्यूएंसी ऑफ पेरीडर्म। पेरीडर्म ऑब्वियसली पेरीफेरल लेयर, सो किन तीन चीजों से बना है वो आपको याद होने चाहिए। यहां पर काफी सारी कंफ्यूजन हो जाती है क्योंकि सारे सेम नाम है, एक जैसे हैं, फेलम, फेलोजन, फेलोडर्म, पेरीडर्म, सो यू हैव टू रिकॉग्नाइज देम वेरी केयरफुली। सो इसमें तो कोई कंफ्यूजन नहीं है, फेलोजन विच इज मेरिस्टेमेटिक इन नेचर विच इज जनरेटिंग डिफरेंट काइंड ऑफ सेल्स एंड पेरीडर्म विच इज फॉर्मिंग द पेरीफेरल लेयर्स। नाउ कॉर्क को फेलम बोलेंगे बिकॉज कॉर्क इज अ स्मॉल नेम, फेलम इज ऑल्सो स्मॉल नेम एंड रिमेनिंग वन इज द फेलोडर्म। ओके, सो दिस इज क्वाइट इजी टू मेमोराइज राइट नाउ, तो इसको आप रिवाइज करेंगे तो ऑब्वियसली दिमाग में बैठ जाएगा। दिस पेरीडर्म दैट इज द आउटर मोस्ट लेयर क्रिएट प्रेशर्स, डिफरेंट काइंड ऑफ प्रेशर्स इन डिफरेंट एरियाज, दैट प्रेशर विल क्रिएट डिफरेंट काइंड ऑफ पोर्स ओवर देयर और इट विल रप्चर डिफरेंट काइंड ऑफ एपिडर्मल सेल्स। जो बाहर की साइड सेल प्रेजेंट है वो रप्चर होना स्टार्ट हो जाएंगे। फॉर एग्जाम्पल द अपवर्ड लेयर्स ऑफ कॉर्टेक्स, कॉर्टेक्स के ऊपर थोड़े से सेल प्रेजेंट होते हैं, जब ये पर्टिकुलर लेयर दैट इज पेरीडर्म, दिस होल वन इज द पेरीडर्म जिसके अंदर कॉर्क कैम्बियम भी आ गए, जिसके अंदर ऊपर वाले सेल भी आ गए, कॉर्क भी आ गए, सेकेंडरी कॉर्टेक्स भी आ गए, सो कॉर्क के ऊपर, फेलम के ऊपर थोड़ी बहुत सेल प्रेजेंट होते हैं, दिस पर्टिकुलर पेरीडर्म विल क्रिएट प्रेशर ऑन दोज आउटवर्ड सेल्स टू रप्चर देम, काफी सारे सेल टूट जाएंगे। सो यहां पर ये छोटे पोर लाइक स्ट्रक्चर बन जाएंगे, आई हैव मार्क्ड एन एरो ओवर हियर, यहां पर दिस इज अ पोर, पोर लाइक स्ट्रक्चर मींस देयर इज अ गैप इन केस ऑफ स्टेम, राइट। दिस इज द डायग्राम ऑफ लेंटिसेल, समटाइम्स द गैसेस एक्सचेंज ऑल्सो अकर वाया सम स्पेशलाइज्ड थिंग्स विच आर प्रेजेंट इन स्टेम,
In case of leaves, we know very well that stomatas are there. In case of stem, stomatas are also there, काफी कम होते हैं. लेकिन if we can say that कि stem में mostly कहाँ से होता है respiration or the gaseous exchange, then we can say that there are some specialized structure that is known as lenticel. So this is secondary cortex. These cells are redly marked cells are secondary cortex which are present below. Now it is the time for cork cambium. This one is the cork cambium. Okay? And these are the cells which are cork or phellum. Okay? And this is epidermis. So the outer layer, that is the epidermis, some cells of it got ruptured by the pressure created by these cells. Or we can say the periderm. Periderm यानी कि secondary cortex, cork cambium और जो cork के cells हैं, उनकी प्रेशर के कारण यहां पर एपिडर्मल सेल्स गॉट रप्चर्ड. देयर इज अ लिटिल बिट स्पेस व्हिच इज फॉर्मड. दैट स्पेस इज नोन एज लेंटिसेल व्हिच इज रिक्वायर्ड फॉर डिफरेंट काइंड ऑफ गैसियस एक्सचेंज. दिस डायग्राम इज आल्सो गिवन इन एनसीईआरटी एंड इज वेरी इंपॉर्टेंट फ्रॉम एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू, क्योंकि एक लाइन एनसीईआरटी में नहीं दी हुई लेकिन वो डायग्राम में गिवन है, दैट आर कॉम्प्लीमेंट्री सेल्स. सो इफ समवन वुड आस्क यू दैट व्हाट आर दोस स्पेशलाइज्ड सेल्स इन केस ऑफ लेंटिसेल्स, लेंटिसेल्स में कौन से स्पेशलाइज्ड सेल्स होते हैं जो कि उसकी प्रॉपर्टी को एनहांस करते हैं, जो कि मतलब कि गैसियस एक्सचेंज में हेल्प करते हैं. दीज आर कॉम्प्लीमेंट्री सेल्स. सो दिस क्वेश्चन मे बी आस्क्ड. तो हमेशा प्रिपेयर्ड रहना चाहिए. इफ समथिंग इज नॉट गिवन इन द कॉन्टेक्स्ट और वो अगर वहां पर गिवन है डायग्राम्स में, सो दिस इज आवर रिस्पॉन्सिबिलिटी टू टेक केयर ऑफ इट, टू लर्न इट वेरी वेल. सो दिस इज कॉम्प्लीमेंट्री सेल्स एंड दोज कॉम्प्लीमेंट्री सेल्स आर प्रेजेंट नियर बाय लेंटिसेल्स. ओके, this pore is known as lenticel. यहाँ से pressure जो create होगा. So these are some cells which are present just below the pore. These specialized cells are known as complementary cell. और pressure कौन-कौन create करता है? Periderm. Periderm में कौन-कौन सी चीजें आती हैं? सबसे पहले आती है phellogen, that is the cork cambium. Then phellum, that is cork. Then secondary cortex, that is phelloderm. These three layers combine to form periderm. That periderm will create some sort of pressure which will rupture the outermost cells of epidermis to create a hole-like structure, a pore-like structure which is usually responsible for the gaseous exchange in case of stems. That is known as lenticel. So this is basics about lenticel. कैसे pressure create होता है, कैसे सब कुछ होता है. So सारा खेल pressure का है. इसमें आप लोग देख रहे होंगे कि vascular cambium में pressure create हुआ था by secondary xylem. Secondary xylem के cells आते हैं, pressure create हुआ, primary phloem rupture हो गई. उसके बाद जो वस्कुलर कैम्बियम से लेंथ बढ़ी थी, इट हैज क्रिएटेड प्रेशर, द आउटर सेल्स गॉट रप्चर. अब वो आउटर सेल्स भी जो उनके रप्चर होने की वजह से कॉर कैम्बियम वहां पे आया था टू रिप्लेस डिफरेंट काइंड ऑफ सेल्स, दैट कॉर कैम्बियम इज आल्सो क्रिएटिंग प्रेशर टू रप्चर द एपिडर्मल सेल्स टू क्रिएट लेंटिसेल्स. सो हमने सेकेंडरी जालम में जितना पढ़ा है सब प्रेशर का ही खेल है. वन सेल इज क्रिएटिंग प्रेशर ऑन अदर, इट इज गेटिंग रप्चर टू करेक्ट इट. देयर आर डिफरेंट काइंड ऑफ मेरिस्टेमेटिक सेल्स which form different kind of cells which create pressure again, then cells got rupture, then correction is needed, then pressure again. Now this is the final pressure, kyunki iske baad atmosphere contact mein aa jayega. There is atmosphere over here by which gaseous exchange is obviously taking place, so there is no rupturation after that because this is the outermost layer, that is epidermis. There is no rupturing after that. So now here comes a term, that is bark. What is bark? Each and everything after vascular cambium is known as bark. For example, let us take a diagram. यहाँ पे हमने diagram बनाया था and we have formed different kind of vascular tissues. Okay, this is xylem, this is phloem, and this is vascular cambium. This is vascular cambium. So the outermost cells of vascular cambium, everything outside vascular cambium is known as bark. Okay, so bark में कैसे-कैसे क्या-क्या चीजें आई? Vascular cambium के बाहर क्या-क्या होगा? सबसे पहली बात तो periderm तो पूरा vascular cambium के बाहर है. So that is included in bark, लेकिन एक चीज ऐड होगी जो कि हम भूल जाते हैं, क्या? सेकेंडरी फ्लोएम. यहां पर सेकेंडरी जाइलम था, सेकेंडरी जाइलम, यहां पर प्राइमरी जाइलम था. हेयर अनदर थिंग इज देयर, दैट इज सेकेंडरी फ्लोएम एंड हेयर इट इज प्राइमरी फ्लोएम. द प्राइमरी फ्लोएम गॉट रप्चर्ड बाय द प्रेशर क्रिएटेड बाय सेकेंडरी जाइलम, बट सेकेंडरी फ्लोएम इज ऑब्वियसली देयर राइट नाउ. So secondary phloem भी include होगा in case of bark. So bark is formed of the combination of periderm which contain different kind of tissues. Periderm में क्या क्या होगा? Phellogen, phelloderm and phellum. Okay? तो periderm plus
secondary phloem, which got remained because primary phloem obviously got ruptured by the pressure created by secondary xylem. लेकिन secondary phloem is quite intact, उसके कुछ ही सारे rupture होंगे. So secondary phloem को लेना पड़ेगा in bark. Bark की definition में लेना ही पड़ेगा. Now secondary phloem हमने ले लिया, periderm हमने ले लिया. So all the cells which comes after vascular cambium. Vascular cambium के बाहर के side जितने भी cells हैं सारे के सारे मिलकर बनाएंगे bark, जिसमें कौन कौन सी चीजें आती हैं, periderm and secondary phloem. Now द बार्क में भी ऑफ डिफरेंट टाइप, हमने पढ़ा था अर्ली वुड, ओके, और हमने पढ़ा था लेट वुड. सिमिलर केसेस देयर, एक स्प्रिंग वुड, ऑटम वुड पढ़ी थी हमने, दैट इज अर्ली और लेट वुड. वैसा ही केस कुछ यहां पर होगा. अर्ली वुड विल बी सॉफ्ट, ऑब्वियसली वी हैव ऑलरेडी टॉक्ड अबाउट इट इन केस ऑफ वुड. वही केस यहां पर होगा. बार्क का केस भी सेम वैसा ही होगा. अर्ली है, स्प्रिंग सीजन में, लाइट इन कलर, लेस इंटेंसिटी, ओके. लेट वुड और हार्ड वुड, obviously it is much dense, so it is dark in color, its density is quite high, okay. So this is known as late wood or hard wood, or late bark or hard bark, or early bark or soft bark. Naam wahi hai, wood se relate karke dekhna, sare ke sare characters common hai. And now we have already talked about the lenticels, which are very important for gaseous exchange in case of stem, okay. Now here comes another topic, that is the secondary growth in case of dicot root. There is no secondary growth in case of monocots, there is no secondary growth in case of gymnosperms. So this is quite clear ki monocot or gymnosperms ki to baat hi nahi karni. We have already talked about the different kind of cells which are responsible for secondary growth in case of dicot stem. What are those cells? These are lateral meristem, we have talked about it. That is core cambium, we have already talked about it in this lecture. There is vascular cambium, last lecture mein baat ho chuki thi. Now the secondary growth in dicot stem is over. Now it's come for, you know, turn for secondary growth in dicot root. In root, there are some differences. Differences in the arrangement of vascular cambium, you know very well about endarch and exarch condition. And वहां पर जो vascular cambium होता है, that is properly secondary in nature. In this particular thing, when we draw a vascular bundle, this is primary in nature, which create different kind of secondary tissues. It is meristematic in nature. लेकिन रूट में देर आर सम डिफरेंसेस दैट द वास्कुलर कैम्बियम इज एंटायरली सेकेंडरी इन नेचर. टोटल वास्कुलर बंडल इज सेकेंडरी इन नेचर एंड द वास्कुलर कैम्बियम इज यू नो प्रेजेंट इन द फॉर्म ऑफ रेज. कुछ इस तरीके से प्रेजेंट होगा, रिबन शेप्ड होता है इस तरीके से. इस तरीके से वास्कुलर बंडल प्रेजेंट होता है. रिंग है लेकिन कंस्ट्रक्टेड रिंग है, प्रॉपर रिंग नहीं है. इट विल लेटर बिकम लाइक रिंग. We have talked about interfascicular and intrafascicular cambium in case of dicot stem. Ek stem hai, the cambium that is present between xylem and phloem is known as intrafascicular, and the xylem that is formed from the medullary rays that are present between two vascular bundles, unse jo ray banti hai vascular cambium, that is known as interfascicular cambium. Usse ek total ring bani thi, that is the formation of cambial ring, jo ki hum padh chuke hain. Usi tarike se yahan par ek ring banegi. लेकिन वो रिंग पैचेस से नहीं बनी, वो रिंग किससे बनी है? कॉन्स्ट्रिक्शन से. देयर इज ऑलरेडी अ रिंग व्हिच इज कॉन्स्ट्रिक्टेड, सो इट इज लाइक दिस इन शेप, बट इट विल सून फॉर्म अ सर्कुलर शेप, अ सर्कुलर रिंग, व्हिच इज वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि सर्कुलर रिंग बनना जरूरी है टू फॉर्म यूनिफॉर्म सेकेंडरी ग्रोथ. तो सेकेंडरी ग्रोथ में दो मेन डिफरेंसेज है. वन, द वास्कुलर कैम्बियम इज एंटायरली सेकेंडरी इन केस ऑफ रूट्स, जो कि प्राइमरी होती है इन केस ऑफ स्टेम. एंड द वास्कुलर कैम्बियम इज इन द फॉर्म ऑफ कंस्ट्रक्टेड रिंग, okay, which is usually in the form of patches, agar hum baat kare stem ki. So this is the differences. Baki mechanism of the vascular cambium is bilkul same hai, bilkul pura same hai. Agar aapne stem ka mera lecture dekha hua hai, so there will be no problem to understand this particular concept, that is the secondary growth in case of root. Jaisa stem mein tha bilkul same waisa hai root mein. Sirf do differences aate hain, the vascular cambium is entirely secondary in case of root, और कॉन्स्ट्रक्टेड रिंग की फॉर्म में प्रेजेंट होता है वास्कुलर कैम्बियम, जो कि आगे चल के बिल्कुल करेक्ट सर्कुलर रिंग बन जाता है. सो दिस इज ऑल अबाउट द एनाटॉमी ऑफ फ्लावरिंग प्लांट, एंड दिस इज आवर फाइनल लेक्चर, दैट इज द सेकेंडरी ग्रोथ इन केस ऑफ डायकॉट स्टेम विद द हेल्प ऑफ कॉर कैम्बियम एंड द सेकेंडरी ग्रोथ इन डायकॉट रूट्स. देयर आर टू मेजर डिफरेंसेस व्हिच यू हैव टू लर्न, एंड द होल प्रोसीजर इज सेम एज इन केस ऑफ डायकॉट स्टेम. So I hope कि आपको ये लेक्चर सीरीज पसंद आई होगी. अगर आपने सारे लेक्चर्स अभी तक नहीं देखे हैं, so you can find them down into my playlist, और आप मेरी फेसबुक टाइमलाइन पर भी वो सारे लेक्चर्स देख सकते हैं.
So thank you so much guys for watching this video. Agar ye video pasand aaye to please hit like button, and if you are watching my video for the very first time and you found it beneficial, then please do hit subscribe button and stay tuned for the next lectures. Thank you.